हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर गणेश। आज खांसी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप आप लोगों को बतलाएंगे दोस्तों। तो उस कफ सिरप का नाम है बीजेल, कंपनी की है बीजेल मिक्सचर। इसका नाम ही है बीजेल मिक्सचर कफ सिरप है। जिन लोगों को खांसी हो जाता है उनके लिए तो होम्योपैथिक में सिम्टम वाइज बहुत अच्छी अच्छी मेडिसिन आती है और खांसी ठीक हो जाता है, लेकिन एक कफ सिरप बता रहे हैं बीजेल मिक्सचर जो बहुत ही खांसी के दौरान बेहतर काम करते हैं। इसका है छाती में भरी घरघराहट वाली बल्कि को कम करता है, खांसी के प्रबल आवेग को कम करता है, श्वास नली रोग, गले के सूजन, श्वास प्रणाली शोध, दम घुटने वाले कफ में बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है। तो कहने का मतलब है कि कफ सिरप बहुत ही बेहतरीन। अगर कोई खांसी होता है तो कफ सिरप यूज़ करें और सिम्टम वाली मेडिसिन खाएंगे तो आपका खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कर दीजिएगा।